हेलो नमस्कार दोस्तों, आपके लिए एक और नया केस का व्लॉग लेकर आए हैं। दोस्तों, डॉग में IVIM इंजेक्शन कहाँ व कैसे लगाया जाता है इस वीडियो में दिखाया जाएगा आपको, और ब्लॉग में अंत तक बने रहिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और सपोर्ट करिए, लाइक करिए और बने रहिए लास्ट तक व्लॉग में। इसके पैर में वेन में ड्रिप लगाई गई है। यह डॉग 2 दिन से खाना पीना बंद कर रखा है, तो इसको ड्रिप लगाई जा रही है। आप देख सकते हैं हालत ज़्यादा सीरियस है इसकी। इसको IM इंजेक्शन भी लगाए जाएंगे। डॉग की ड्रिप को हटा दी गई है और अब हम इसको IM इंजेक्शन लगाएंगे। आप देख सकते हैं IM इंजेक्शन कैसे लगते हैं। IM इंजेक्शन लग गया है इसको, एक इंजेक्शन और लगेगा भी इसको। बने रहिए ब्लॉग में लास्ट तक और लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। इसको IM इंजेक्शन लगाया जा रहा है। इसको दिल्ली रोड से बाईपास से लाया गया है। यह एक बकरे का केस आया हुआ है, तो अभी इसका टेम्परेचर लिया जा रहा है, बुखार चेक किया जा रहा है इसको। उसके बाद में इसका ट्रीटमेंट भी होगा। कितना क्या आता है आपको बताया जाएगा। इसके स्टेमेटाइटिस हो रखा है, जिसे हम मुंह के छाले कहते हैं। इसका 102 डिग्री टेम्परेचर, और अभी इसको PPF लगाया जा रहा है, साफ किया जा रहा है सॉल्यूशन से। अच्छे से साफ किया जा रहा है। आप देख सकते हैं इसके मुंह पे कितने तेज छाले हो रहे हैं, अंदर तक हो रहे हैं। अभी इसको इंजेक्शन भी लगेंगे और इसको पिलाने के लिए दवाई भी दी जाएगी। दवा अच्छे से लगाई जा रही है इसको। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपको प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। इसकी दवाई लगाई जा रही है अच्छे से PPF सॉल्यूशन से। चारों तरफ अच्छे से लगाई जा रही है, देख सकते हैं आप। अभी इसको इंजेक्शन लगाए जाएंगे ताकि जल्दी से ठीक हो सके। इसके इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं, जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए। एक इंजेक्शन और है इसका, एक इंजेक्शन और लगाया जा रहा है। मनराज भाई इसके इंजेक्शन लगा रहे हैं। काफ़ी एक्सपीरियंस है मनराज भाई को, तो इंजेक्शन लगा रहे हैं। इसके इंजेक्शन लगा दिया है। एक बकरे का केस और आया है। मनराज भाई इसका टेम्परेचर ले रहे हैं, तो अभी बताते हैं आपको इसका टेम्परेचर कितना क्या आता है, आपको बताया जाएगा। और उसके बाद में इसका ट्रीटमेंट भी किया जाएगा, जो भी होगा आपको बताया जाएगा। बहुत ही अच्छे तरीके से टेम्परेचर ले रहे हैं। बने रहिए ब्लॉग में लास्ट तक। इसका टेम्परेचर 106.6 है।